દ્વારિકા ને બેઠેલું જળ છું હું નરસિંહ ના પ્રભાતી અતિ પરિતૃપ્ત પ્રભાત છું વેપાર છું વિસ્તાર છું વિખ્યાત છું હા હું ગુજરાત છું જ્યાં જ્યાં વસે એક ગુજરાતી ત્યાં ત્યાં સદા વસે ગુજરાત મન માં હરખાતું દિલ માં સદાય રહેતું મારું ગુજરાત આવો ને કોઈ દિવસ સદાય સ્વાગત કરતું મારું ગુજરાત ભીતર વસે છે ગુજરાત भरदैमा वसे छे गुजरात गुजरात राज्य की स्थापना 1 मई 1960 को हुई थी तभी से हर साल गुजरात स्थापना दिवस मनाया जाता है भारत के स्वतंत्र होने के समय गुजरात बॉम्बे राज्य का हिस्सा था बॉम्बे एक ऐसा प्रांत था जहां ज्यादातर मराठी और गुजराती भाषा बोलने वाले लोग रहते थे लेकिन कुछ समय बाद मराठी और गुजराती भाषा बोलने वाले लोगों ने अलग राज्य बनाने की मांग की गुजरात राज्य को अपनी पहचान दिलाने के लिए लोगों ने काफी आंदोलन चलाए और संघर्ष किए लोगों ने संयुक्त समिति का आयोजन किया और काफी संघर्षो के बाद गुजराती लोगों का एक अलग राज्य बनाया गया और एक मई 1960 को गुजरात को एक अलग राज्य घोषित किया गया यह दिवस सभी गुजरातियों के लिए बड़े गर्व का दिन है इस दिन उन सुरवीरों को और उनके बलिदानों को नमन किया जाता है गुजरात गुजरात दिवस गुजरात के लोगों के लिए बहुत महत्व रखता है क्योंकि यह एक अलग पहचान और उनकी सांस्कृतिक विरासत के लिए उनके संघर्ष का प्रतीक है गुजरात औद्योगिक रूप से सबसे उन्नत राज्यों में से एक है और इसने देश की अर्थव्यवस्था के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है गुजरात अत्यधिक सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व रखता है क्योंकि यह एक ऐसे राज्य को जन्म का प्रतीक है जो विरासत परंपराओं और रीति रिवाजों से समृद्ध है गुजरात में रहने वाले सभी लोगों के लिए इस दिन की खास अहमियत होती है हम सभी को कोशिश करनी चाहिए कि हम गुजरात राज्य को और अधिक बेहतर बना सके मैं अनिसा वागड़िया श्री राम जी प्रेम जी हीरा गौरसिया हाई स्कूल के आचार्य श्रीमती शिल्पा जनसारी एवं सभी शिक्षकों की ओर से आप सभी को गुजरात स्थापना दिवस की बधाई देती हूँ जय जय गर्वी गुजरात